अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खानेवाल मोटर्स। आज आप दोस्तों के लिए लेकर आए हैं फिएट 480 पुराना मॉडल, लोकेशन और मालिक का रब्ता नंबर मैं इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में दिए गए बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नए से नए आने वाले ट्रैक्टर की वीडियो आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं लेफ़्ट साइड ट्रैक्टर की, तो लेफ़्ट साइड लुक देख लें। बाद में मैं आपको ट्रैक्टर की जो राइट साइड है वो भी आपको दिखा दूंगा। राइट साइड आप देख सकते हैं, अभी राइट साइड की जो कंडीशन है वो भी आप देख लें। बिल्कुल सूखा ट्रैक्टर है, बिल्कुल ओरिजिनल, बिल्कुल जो भी है जेन्युइन कलर में, जेन्युइन है कलर भी इसका, और ट्रैक्टर भी जेन्युइन हालत में आपको मिलने वाला है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए चलते हैं वीडियो की जानिब। ये आप देख सकते हैं ट्रैक्टर की लेफ़्ट साइड आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी कंडीशन में है, कहीं से लीकेज नहीं है ट्रैक्टर। ये आप देख सकते हैं फ्रंट टायर की बात करें तो फ्रंट टायर भी आपको बिल्कुल अच्छी कंडीशन में मिलने वाला है। और अगर हम बात करें बैक टायर की, तो बैक टायर की कंडीशन भी अच्छी है। ये आप देख सकते हैं जी, हिस्सा भी आप चेक कर सकते हैं, फ्रंट हिस्सा और फ्रंट टायर की आप देख सकते हैं। उसके बाद कुछ वीडियो में प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसलिए वीडियो जो वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो वो रुक जाती है। तो अगर आपको अच्छी तरह मालूमात ना मिल सके तो मेरा रब्ता नंबर भी दिया गया है, तो इस पर भी रब्ता कर सकते हैं। तो ये है बैक टायर की कंडीशन भी आप चेक कर सकते हैं। अभी हम वैसे वीडियो में बैक साइड में हैं, तो मेरी तरफ जो वीडियो चल रही है वो थोड़ी ख़राब हो रही है, तो पता नहीं क्या मसला है। तो ये आप देख सकते हैं बैक साइड ट्रैक्टर की राइट साइड पे हम हैं, तो राइट साइड का टायर भी आप बैक साइड का देख सकते हैं। ये देख लें जी, ये जी राइट साइड का हिस्सा देख लें जी, टाइमिंग वाला हिस्सा ये आप देख सकते हैं। पंप और सारा हिस्सा, ये कलर इसका जो बिल्कुल ओरिजिनल कलर है, जेन्युइन हालत में आपको मिलने वाला है ये ट्रैक्टर। और मॉडल है जी 82-83 मॉडल है, मालिक का कहना है, और बिल्कुल ओरिजिनल है, कहीं से भी यानी बिल्कुल अच्छी कंडीशन में। ये आप देख सकते हैं हाइड्रोलिक बिल्कुल काम कर रहा है, बिल्कुल स्टार ट्रैक्टर है, ठीक है। और अच्छी कंडीशन में है, टायर भी अच्छी कंडीशन में है, न्यू टायर हैं आपको मिलने वाले इस ट्रैक्टर में। तो इसके जो मैं आपको प्राइस भी आगे चल के बता देता हूँ। जो प्राइस है ये आप देख सकते हैं, शो का कलर इसकी जो शो है वो भी देख सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं। अगर आप दोस्तों को हमारी वीडियो ये पसंद आया करे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। ये आप देख सकते हैं जी ट्रैक्टर की लुक, और अच्छी कंडीशन में मिलने वाला है आपको। ये देख सकते हैं 82-83 मॉडल होने के बाद भी इतनी कंडीशन ठीक है, तो ज़ाहिर सी बात है जो शौकीन हज़रात होते हैं वो तो रख लेते हैं, लेकिन जो ज़िम्मेदार होते हैं वो आप देख सकते हैं। ये जी ट्रैक्टर की ऊपर से जो कंडीशन है छत की जो, तो अगर हम बात करें बैटरी की, तो बैटरी भी आपको अच्छी कंडीशन में मिलने वाली है। ये आप देख सकते हैं बैटरी की कंडीशन भी देख ली, तो ये आप देख सकते हैं। और गियर बक्से वाली जगह भी आप देख सकते हैं जी। तो जितनी मालूमात थी मेरे पास वो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। तो बाकी मालूमात के लिए मालिक का रब्ता नंबर भी दिया जा रहा है, उस नंबर पर रब्ता करें। और इसकी जो मॉडल है वो 82-83 मॉडल है, मालिक का कहना है बिल्कुल ओरिजिनल जो है जेन्युइन हालत में आपको मिलने वाला है, जो भी है ओरिजिनल है। तो ये आप देख सकते हैं। इसमें जो है आपको इसकी जो प्राइस है वो मैं आपको बता दूं, 4,10,000 रुपये मालिक की डिमांड है। तो बाकी जो मालिक का रब्ता नंबर दिया जा रहा है उस नंबर पर रब्ता